दोस्तों, आज मैं आपके लिए धरती के सबसे बड़े जानवर लेकर आई हूँ जो काफी विशाल हुआ करते थे। हालांकि ये सभी जानवर आज विलुप्त हो गए हैं, लेकिन अगर ये आज भी जिंदा होते तो इंसानों का धरती से नामो निशान मिटा देते। स्पाइनोसॉर्स करोड़ों साल पहले धरती पर रहने वाला ये सबसे विशाल मांसाहारी डायनासोर हुआ करता था, जिसका साइज वैसे तो काफी बड़ा था, पर इसकी रीढ़ की हड्डी पर मौजूद सेल्स इसके साइज को और भी ऊंचा बना देते थे, जिस वजह से इस डायनासोर के दुश्मन काफी कम हुआ करते थे। और अगर कभी कोई जानवर इस पर हमला कर भी देता था तो इसका सेल डायनासोर के बचाव का काम करता था। अर्जेंटीनासोरस यह धरती का सबसे विशाल जानवर हुआ करता था, जो पूरी तरह से शाकाहारी था, जिसे वैज्ञानिकों ने सबसे पहले साल 1987 में अर्जेंटीना में खोजा था, जिसकी ऊंचाई 120 फीट के लगभग थी। जब भी ये चलते थे तो उसके रास्ते में आने वाली चीजें कुछ हद तक तबाह हो जाती, जिन्हें ग्रुप में रहना काफी पसंद था, और ये कभी भी मांसाहारी डायनासोर से पंगा नहीं लेते थे जब तक ये मजबूर ना हो जाए। टीटानोवा साल 2002 में जब एक कोलंबियन स्टूडेंट कोइन माइन पर काम कर रहा था, तब उसने ये दिलचस्प खोज की थी, जो कि दुनिया के सबसे बड़े सांप टीटानोवा का कंकाल था, जो सांप की प्रजाति का सबसे विशाल सांप हुआ करता था, जिसके कंकाल को एक म्यूजियम में रख दिया गया ताकि लोग उसे आकर देख सकें और समझ सकें कि डायनासोर के समय का ये विशाल सांप कितना विशाल और भयानक हुआ करता था। कोलोसल स्क्विड ये स्क्विड फैमिली की सबसे बड़ी प्रजाति है, जिस पर काफी सारी मूवीज बन चुकी हैं, जिसमें इसे जहाज से भी काफी बड़े साइज का दिखाया गया है। नॉर्वे की प्राचीन किताबों में स्क्विड और क्रैकन के बारे में काफी सारी कहानियां प्रचलित हैं, जिसमें यह समुद्री दानव पानी से जा रहे जहाजों को पूरी तरह से तबाह कर देते। मेगालोडोन ये करोड़ों साल पहले हमारी धरती से विलुप्त हो गई थी, जो समुद्र में रहने वाली आज तक की सबसे बड़ी शार्क मछली है। आप इसके साइज का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि इसके जबड़े इंसान के शरीर से काफी बड़े होते थे। आज तक इसका पूरा कंकाल वैज्ञानिक नहीं खोज पाए, इसलिए हो सकता है कि इसका साइज हमारी सोच से काफी बड़ा हो, लेकिन अच्छा हुआ कि ये विलुप्त हो गए, नहीं तो इंसान कभी समुद्र यात्रा नहीं कर पाते। दोस्तों, मुझे यह वीडियो बनाने में काफी मेहनत लगी। आपको इसे लाइक करने में सिर्फ 1 सेकंड लगेगा। प्लीज लाइक करना ना भूलें और साथ ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि आपको हमारी आगे आने वाली